بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اسلامی بھائیو بزرگو نوجوانو عزیز بچو اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے ہمارے اس درس کا موضوع ہے نفس کی تربیت کیوں اور کیسے نفس کسے کہتے ہیں نفس کا مطلب ہوتا ہے جان یا اس کو آپ کہہ لیں کہ انسان کو بھی نفس بولا جاتا ہے جیسے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں کئی جگہوں پر اس لفظ کو استعمال کیا ہے اللہ نے فرمایا وما تدری نفس ماذا تکسب غدا کوئی بھی نفس یہ نہیں جانتی ہے یعنی کوئی بھی انسان یہ نہیں جانتا ہے کہ وہ کل کیا کمائے گا وما تدری نفس بأی ارض تموت کوئی انسان یہ نہیں جانتا ہے کہ وہ کہاں کس زمین میں مرنے والا ہے تو نفس کا مطلب ہوتا ہے روح کے معنی میں بھی آتا ہے جان کے معنی میں آتا ہے اور انسان کو بھی نفس بولا جاتا ہے کیونکہ روح اور جان کس کے اندر ہوتی ہے انسان کے اندر ہوتی ہے تو نفس کا یہ مطلب ہے اس کے بعد دوسرا جو لفظ ہے نفس کی تربیت تربیت کس کو کہتے ہیں تزکیہ کے معنی میں آتا ہے یعنی اس کو ڈیولپ کرنا بڑھانا اچھا کرنا اس کو گندگی سے پاک کرنا اس کو اچھے سے دیکھ کر اس کا خیال کر کے اسے بہترین بنانا کوئی بھی چیز ہو سکتی تو اسی لیے مال کی جو زکات نکالی جاتی ہے نا اس کو زکات اسی لیے اس کو بولتے ہیں کیونکہ جب زکات آپ نکال دیتے ہیں تو آپ کا مال کیا ہو جاتا ہے پاک ہو جاتا ہے اور بڑھتا ہے وہ تو اسی سے تزکیہ ہے اور پھر اسی مفہوم میں تربیت بھی استعمال کیا جاتا ہے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے تو نفس کی تربیت یعنی ہم نفس کو اچھائی کی طرف لے جائیں اور برائی سے اس نفس کو بچائیں یہ اس موضوع کا جو پہلا جملہ ہے اس کا معنی کیوں اور کیسے آپ جانتے ہیں سمجھتے ہیں اگلی بات اس میں یہ ہے کہ نفس کی تربیت کی کیا اہمیت ہے کسی بھی چیز کی ایک اہمیت ہوتی ہے تو نفس کی تربیت ہم کیوں کریں دیکھیں اللہ رب العالمین نے نفس کی قرآن میں قسم کھائی ہے سورۃ الشمس میں اللہ نے کہا ونفس وما سواها اللہ نے اس نفس کی قسم کھائی اور آگے چل کر کے پھر اللہ کہتے ہیں قد افلح من زکاها جو اس نفس کو پاک کر لے اس کا تزکیہ کر لے اس کی تربیت کر لے وہ کامیاب ہو گیا وقد خاب من دساها اور جو اس نفس کو برائیوں میں لگا لے وہ ناکام ہو گیا وہ جو ہے وہ نامراد ہو گیا وہ کامیاب نہیں ہوگا تو نفس کی اہمیت یہ ہے کہ اللہ نے اس کی قسم کھائی ہے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دنیا میں جو بھیجا تھا نبوت اور رسالت دے کر کے تو اللہ نے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کا تذکرہ کیا ہے وہاں تین مقاصد بیان کیے ہیں تین مقاصد بیان کیے ہیں اور اس میں سے ایک اہم مقصد کیا ہے وَيُزَكِّيهِمْ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی روح لوگوں کی جان کا تزکیہ کرتے ہیں لوگوں کی تربیت کرتے ہیں
और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत और दुनिया में भेजे जाने की दुआ किया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से क्या कहा था, रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमता वयुज़क्कीहिम। नफ्स की तरबियत, नफ्स को पाकीज़ा बनाने की इतनी अहमियत है कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में भेजे जाने के जो मकासिद थे उन मकासिद में से एक अहम मकसद क्या था, लोगों की तरबियत करना, लोगों के नफूस का तस्किया करना। यह है नफ्स की तरबियत की अहमियत। अब आइए देखते हैं कि हम और आप समाज व मुआशरे में देखें मुख्तलिफ लोगों को अच्छा बनाने की बात करते हैं, भाई माँ बाप को अच्छा होना चाहिए, औलाद को अच्छा होना चाहिए, टीचर को अच्छा होना चाहिए, तालिब इल्म को अच्छा होना चाहिए, इमाम अच्छा होना चाहिए, मुक्तदी अच्छे होने चाहिए। मुख्तलिफ लोगों की तरबियत की, तज़किए की, उनके अच्छा होने की, अच्छा बनाने की बात की जाती है, लेकिन हम अपने नफ्स की तरबियत और तज़किए की बात नहीं करते। जहां भी बात आती है ना इस किस्म की तो फौरन हमारी उंगलियां दूसरों की तरफ उठती हैं, अपनी तरफ हम नहीं देखते कि ये गुनाह हमारे अंदर तो नहीं है, कहीं ये गलती हमारे अंदर तो नहीं है, जो यहां से बात बयान हो रही है कहीं इस काम में मैं मुलव्विस तो नहीं हूं, हम नहीं देखते। इसलिए कि हमें यह लगता है दूसरे अच्छे बने, दूसरों की तरबियत की हम बात करते हैं, औलाद की, माँ बाप की, टीचर की, बच्चों की, तालिब इल्मों की, और जो है इमाम मुक्तदी की, मुख्तलिफ लोगों की तरबियत की बात करते, लेकिन अपने आप को भूल जाते हैं, अपने आप को हम भूल जाते हैं। हमें सबसे पहले अपनी तरबियत करना है, अपने नफ्स की तरबियत करना है, अपनी जान की तरबियत करना है, इसका तज़किया करना है। क्यों करना है इस सवाल का जवाब जानते हैं, लेकिन इस सवाल का जवाब जानने से पहले आप ये जाने कि नफ्स कितने टाइप का होता है, नफ्स कितनी तरह का होता है। जी तीन तरह का। नफ्स एक ही है लेकिन उसके अंदर तीन सिफात है। अल्लाह ने तीनों को कुरान में जिक्र किया है। नफ्स एक ही, जान एक ही है लेकिन वो तीन तरीके से काम करता है। इसीलिए बाज़ उलमा ने उसको कहा कि नफ्स की तीन किस्में हैं। नंबर एक नफ्स मुतमइन्ना, नंबर दो नफ्स लवामा, और नंबर तीन नफ्स अम्मारा। ये तीन किस्में हैं नफ्स की, या नफ्स इन तीन तरीके से काम करता है। अब नफ्स मुतमइन्ना किसको कहते हैं, यानी ऐसी नफ्स जो इंसान को इत्मीनान दिलाती है कि अल्लाह के बंदे तू नमाज पढ़ रहा है पढ़ता जा, तू रोजे रख रहा है रखता जा, तू फला नेक काम कर रहा है करता जा, नतीजे की फिक्र ना कर, तू दुआ मांग रहा है मांगते जा, रिजल्ट मत देख कि तेरी दुआ कबूल हो रही है कि नहीं हो रही। ये इंसान को इत्मीनान दिलाती। इसलिए अल्लाह ने कहा या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ऐ नफ्से मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िया, अपने रब की तरफ खुशी खुशी लौट जा, पलट जा, फिर अल्लाह कहते मेरे बंदों में दाखिल हो जा, मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। ये नफ्से मुतमइन्ना। नफ्से लवामा का क्या काम है, ये मलामत करती है। इंसान कोई काम नहीं करता उस पर मलामत करती है, इंसान से कोई गलती हो जाती है उस पर मलामत करती है, फिर इंसान क्या होता है, शर्मिंदा होता है, नादिम होता है। तीसरी जो नफ्स की किस्म है वो है नफ्स अम्मारा, जो इंसान को बुराई पर उभारती है। जैसा कि यूसुफ अलैहि सलाम के वाले वाकये में जब राज खुला और अजीज मिस्र की बीवी ने एतराफ किया कि नहीं मैंने इसको दावत दी थी बदकारी की, इसने कोई गलत काम नहीं किया है, तो फिर उसी का जुमला अल्लाह ने जिक्र किया जो पारा नंबर 13 की पहली आयत, वमा उबर्रिउ नफ्सी। क्या कहती है वो, मैं अपने नफ्स को ये नहीं कह रही हूं कि मेरी नफ्स जो है बरी है, यानी मैं नहीं कह रही कि मैं मासूम हूं। इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, ये जो नफ्स है ना, नफ्स अम्मारा, ये इंसान को बुराइयों की तरफ लेकर के जाती है। तो जब भी हमारे दिल में बुराई का ख्याल आता है ना, तो ये नफ्स अम्मारा जो है वो हमारे जहन में दिमाग में ये बात डालती है कि तुम्हें ये बुराई कर लेना चाहिए, ये काम कर लेना चाहिए। तो ये नफ्स की तीन किस्में। अब इस नफ्स को हमें अच्छा बनाना है, इसकी तरबियत करना है, इसे बेहतरीन बनाना है। क्यों बनाना है, इसलिए कि आप याद रखें अगर हमारा
जो ये मन है जिसे हम नफ्स कहते हैं, जिसे जान कहते हैं, रूह कहते हैं, ये अगर ठीक है तो सब कुछ ठीक है। अगर इसके अंदर खराबी आ गई, हमारा जिस्म किसी काम का नहीं है, हमारा जिस्म किसी काम का नहीं है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल के बारे में क्या कहा कि जिस्म में टुकड़ा है वो ठीक तो सब ठीक, वो बिगड़ा तो सब बिगड़ा। ऐसे ही ये जो नफ्स है ना, ये नफ्स सबसे अटैच है आपके अक्ल से, आपके बदन से, आपके जिस्म से, इन सबसे अटैच है, इसका ताल्लुक है इससे। क्योंकि रूह अगर है तो जिस्म है, रूह नहीं तो जिस्म नहीं। तो इसलिए नफ्स की तरबियत, इसकी हिफाजत हमको करना चाहिए, इसकी हिफाजत हमको करना है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर क्या फरमाया, वअम्मा मन खाफा मकाम रब्बिही वनहा नफ्स अनिल हवा, फरमाया जो रब के सामने खड़ा होने से डर गया, यानी जिसके दिल में अल्लाह का खौफ आ जाए, वनहा नफ्स अनिल हवा, और वो नफ्स की गुलामी से बच जाए। नफ्स क्या कह रही है उस पर ध्यान न दे, बल्कि अल्लाह की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारे, ख्वाहिशात के मुताबिक न चले। तो अल्लाह क्या फरमाते, फइन्नल जन्नता हियल मावा, जन्नत उसका ठिकाना है और वो जन्नत में जाएगा। हमारा सबसे बड़ा दुश्मन कौन है जी? शैतान नहीं, शैतान हमारा सबसे बड़ा दुश्मन नहीं। कहीं अल्लाह ने नहीं कहा कि शैतान तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन, शैतान खुला हुआ दुश्मन है, शैतान सबसे बड़ा दुश्मन नहीं है। ये जो हमारा नफ्स है ना, ये हमारी सबसे बड़ी दुश्मन है। शैतान तो खाली वसवसा डालता है ना, लेकिन करता कौन है? आपकी जो नफ्स है ना, आपको उभारते चलो करो करो, बड़ा मजा आएगा इसमें, ये काम कर लो। अगर शैतान सबसे बड़ा दुश्मन है हमारा, तो शैतान का दुश्मन कौन था? शैतान का दुश्मन कौन था जब उसने अल्लाह के हुक्म से इनकार किया, आदम अलैहि सलाम का सजदा नहीं किया? ये नफ्स, क्या कहा उसने? अल्लाह ने सवाल किया कि मा मनाका अल्ला तस्जुद इज़ अमरतुक, मैंने तुझे हुक्म दिया था, तूने सजदा क्यों नहीं किया? तो उसने क्या कहा, अना खैरुम मिन्हु, मैं आदम से बेहतर हूं। ये उसकी नफ्स ने उसको उभारा कि तुझे गर्चे अल्लाह का ऑर्डर है, लेकिन वो अपने नफ्स के बहकावे में आ गया और उसने अल्लाह की बात नहीं मानी। हमारी नफ्स, हमारी ख्वाहिशात हमारी सबसे बड़ी दुश्मन है। इससे अपने आप को बचाए, इससे अपने आप को बचाना है तो ये हमारी सबसे बड़ी दुश्मन। बात आगे बढ़ाते हैं, हम अपने नफ्स की तरबियत क्यों करें, ये सवाल सबसे पहला। इसका जवाब क्या है? जवाब नंबर एक, अपने नफ्स की तरबियत इसलिए करें क्योंकि अपनी तरबियत करना ये दूसरों की तरबियत करने से पहला काम है। यानी आप किसी को सुधारें, उससे पहले अपने आप को सुधारें। आप किसी को बनाएं, उससे पहले अपने आप को बनाएं। अल्लाह ने क्या कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कू अन्फुसकुम, ए ईमान वालों अपने आप को बचाओ। फिर क्या कहा, वा अहलीकुम, और अपने घर वालों को बचाओ। किससे? नारन, जहन्नम की आग से। तो अल्लाह ने यह नहीं कहा कि तुम जैसे भी हो अपने घर वालों को बचाओ, अल्लाह ने कहा अपने आप को बचाओ। फिर दूसरी जगह अल्लाह क्या कहते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु अलैकुम अन्फुसकुम, ए ईमान वालों अपने आप को लाजिम पकड़ो। यानी पहले यह देखो तुम कितने पानी में हो, क्या कर रहे हो, तुम अच्छे हो कि नहीं हो। ला यदुर्रुकुम मन दल्ला इज़ा हतदैतुम, तुम अच्छे हो और लोगों को हिदायत की तरफ लाने की कोशिश कर रहे हो और वो नहीं मान रहा है, तो उसकी गुमराही तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी। इसलिए सबसे पहली हमारी जिम्मेदारी यह है कि हम अपने आप को अच्छा बनाएं, अपनी तरबियत करें, अपने आप को ठीक करें। आज हमारा मसला यही है कि हम अपने आप को देखते नहीं है, दूसरों की तरफ सबसे पहले हमारी उंगलियां उठती। अपना घर दिखता नहीं है, दूसरों के घरों की तरफ सबसे पहले हमारी उंगलियां उठती हैं कि ये गलत काम फलाने घर वाले करते, ये गलत काम फला आदमी करता, ये गलत काम फला औरत करती है, फला आदमी का बच्चा करता है, उसकी बच्ची करती है। अपने आप को नहीं देखते। कोई भी गुनाह आप जाने, कोई भी गलत चीज आपको मालूम हो कि ये गलत काम है, अपनी जिंदगी देखें, कहीं मेरी जिंदगी में तो ये चीज दाखिल नहीं है। क्यों? इसलिए कि दूसरों को देखने से पहले हमें अपने आप को देखना चाहिए। दूसरों की तरबियत करने से पहला काम यह है कि हम अपनी तरबियत करें, अपने आप को देखें। दूसरों की तरबियत पर अपनी तरबियत मुकद्दम है, फर्स्ट है। यह पहला जवाब। दूसरा जवाब यह है
कि भाई देखें अगर आप अपनी तरबियत नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा भाई। समझाने वाले क्या करेंगे, एक आध दिन समझाएंगे, दो दिन समझाएंगे, एक हफ्ता समझाएंगे, एक महीना समझाएंगे और उसके बाद क्या करेंगे, हाथ खींच लेंगे। बाज दफा माँ बाप भी ऐसी करते हैं भाई, समझाते हैं समझाते हैं, बच्चा नहीं मानता, छोड़ देते हैं, भाई जा तेरी मर्जी, जैसा चाह वैसा कर। तो अगर आप अपनी तरबियत नहीं करेंगे तो कौन करेगा। अब तो नबी आने वाले नहीं, रसूल आने वाले नहीं, ये जो काम होगा ये उलमा से होगा, मिंबर व मेहराब से होगा, इसी दुरूस इसी किस्म की मजलिसों से प्रोग्राम से होगा। तो अगर आप अपनी तरबियत नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा। कोई आसमान से मखलूक नहीं आने वाली आपको ठीक करने के, आपको अपनी तरबियत खुद से करना है, अपने आप पर खुद ध्यान देना है। और देखें कि इंसान को अपने बारे में ज्यादा मालूम होता है कि मैं कौन हूं, क्या हूं, कितने पानी में हूं, कितना गुनहगार हूं, कितना अच्छा हूं, हर इंसान अपने बारे में ज्यादा बेहतर तरीके से जानता है। तो अगर आप अपनी तरबियत नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझाते रहे समझाते रहे, चचा अबू तालिब से कहते रहे चचा जान कलिमा पढ़ लो, कलिमा पढ़ लो, कलिमा पढ़, आखिरी वक्त तक समझाते रहे। बीमार हुए चचा तब भी कहा, पूरी जिंदगी सपोर्ट किया उन्होंने भतीजे का, जानते थे कि मेरा भतीजा सच्चा ये गलत नहीं है, सब कुछ मालूम था उनको। और आखिरी वक्त में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, चचा जान कलिमा पढ़ लीजिए, इस कलिमे की वजह से अल्लाह के यहां मैं आपके लिए सिफारिश करूंगा और अल्लाह से आपके लिए दरख्वास्त करूंगा कि मेरे चचा ने मेरे कान में कलिमा पढ़ा था। उधर से अबू जहल भी था और दीगर लोग कुफार और मुशरिकीन बैठे हुए थे। अतरगब अन मिल्लति अबीका अब्दुल मुत्तलिब, अबू तालिब आखिरी वक्त में अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब का दीन छोड़ दोगे। हदीस है कि आखिरी अल्फाज आखिरी जुमला जो उनकी जबान से निकला अबू तालिब के, हुआ अला मिल्लति अब्दुल मुत्तलिब, उन्होंने भतीजे का दीन कबूल नहीं किया और कहा कि वो अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर है। अल्लाह ने क्या कहा, इन्नक ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। ये इमाम, ये उलमा, ये वाइजीन, ये मुबल्लिगीन, ये सिर्फ आपको समझा सकते हैं, बाकी का काम आपका है। अगर आप अपनी तरबियत नहीं करेंगे तो कौन करेगा। अल्लाह ने कहा नबी आप जिससे मोहब्बत करते हैं आप उसको हिदायत के रास्ते पर नहीं ला सकते। आपको अपने बच्चे से मोहब्बत है होगी, अपनी औलाद से मोहब्बत है होगी, यकीनी बात है, लेकिन आपका बच्चा बिगड़ायल है खराब है और आप लाख कोशिश करें तो आप सिर्फ कोशिश कर सकते हैं, बाकी का सारा काम उसके हाथ में और अल्लाह रब्बुल आलमीन की मशीयत पर है। अगर हम में से हर एक अपनी तरबियत नहीं करता है तो क्या जरूरत पड़ी है किसी को आपकी तरबियत करेगा। 10, 15, 12, 20 साल की उम्र तक इंसान तरबियत कर सकता है, उसके बाद तो बच्चा बड़ा हो जाता है, उसके बाद तो अपनी जिंदगी वो खुद देखे। तो अगर आप अपनी तरबियत नहीं करेंगे तो कौन करेगा। अबू तालिब ने नहीं समझा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझाते रहे और आखिर क्या हुआ कि उसी पुराने दीन पर अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर जो मुशरिकीन मक्का का धर्म था मजहब था दीन था उसी पर बाकी ने इंतकाल हो गया। हालांकि पूरी जिंदगी सपोर्ट किया भतीजे का, दीन की खिदमत की, इस्लाम की खिदमत की और यहां तक जो इस्लाम पहुंचा उसमें उनकी भी बड़ी कुर्बानियां, लेकिन हिदायत नहीं मिली। क्यों, इसलिए कि उन्होंने कोशिश नहीं की, अपनी तरबियत उन्होंने नहीं की, अपने ऊपर उन्होंने ध्यान नहीं दिया। तो अगर आप अपनी तरबियत नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा, यह दूसरा जवाब। तीसरा जवाब, अपनी तरबियत करना दूसरों की तरबियत करने से ज्यादा आसान है। भाई मैं आपको समझाऊं, बाकी का काम आपका, आप माने ना माने, लेकिन अगर मैं गलत हूं आप मुझे समझाएं तो आपने समझा दिया, अब मैंने माना मैंने नहीं माना मेरी मर्जी। लेकिन जिस दिन मेरे दिमाग में यह आ गया कि यह मैं गलत कर रहा हूं, फिर उस दिन क्या होगा, गुनाह छोड़ना मेरे लिए आसान हो जाएगा। तो अपनी तरबियत करना यह दूसरों की तरबियत करने से ज्यादा आसान है। आप लाख कोशिश करें किसी को अच्छा नहीं बना सकते, लेकिन आप अपने ऊपर अगर मेहनत कर ले तो अपने आप को अच्छा बना सकते हैं।
आपने सोच लिया सिगरेट छोड़ देना है, आप छोड़ देंगे, लेकिन दूसरा लाख बोलता रहे, बोलते रहो, कहां छोड़ने वाला हूं मैं, तुम्हारे बोलने से मेरे ऊपर क्या फर्क पड़ता है। तो किसी के बोलने से नहीं, अपनी तरबियत अपने हाथ में, अपनी तरबियत करना यह ज्यादा आसान है हर बंदे के लिए, हर इंसान, क्योंकि इंसान अपने बारे में ज्यादा जानता है, अपने गुनाह के बारे में ज्यादा जानता है। भाई मुझे नहीं मालूम कि आप कितने गुनेगार हैं और आपको नहीं मालूम कि मैं कितना गुनेगार हूं, लेकिन मुझे तो पता है ना, मैं जानता हूं कि मैं कितना गुनेगार हूं और मेरे अंदर क्या क्या खामियां हैं, मेरे अंदर क्या क्या बुराइयां हैं। तो इसलिए अपनी तरबियत करना ये दूसरों की तरबियत से ज्यादा आसान है, इसलिए हमें अपनी तरबियत करना चाहिए, अपने नफ्स की तरबियत करना चाहिए। इस सिलसिले का आखिरी जवाब, और वो जवाब ये है कि देखें, हम शिकायत करते हैं ना कि हमारा इलाका बहुत बिगड़ गया है, हमारा मुआशरा बिगड़ गया है, समाज बिगड़ गया है, और कॉन्फ्रेंसें होती है इसके लिए, इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस कर लो, कोई इस्लाह उस्लाह नहीं होती, कोई इस्लाह, मुआशरा तो नहीं सुधरता, बंदा सुधर जाए अलग बात है, मुआशरा नहीं सुधर सकता इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस के जरिए। तो ये जो मुआशरा बिगड़ रहा है ना, और हर एक की शिकायत, क्या मर्द क्या औरत क्या बूढ़ा क्या जवान क्या इमाम क्या मुख्तदी, सारे लोगों की शिकायत है मुआशरा बिगड़ रहा। भाई सवाल ये है कि मुआशरा बिगाड़ कौन रहा है? मीरा रोड में बोरेवली वाले नहीं आते बिगाड़ने, और मीरा रोड वाले वसई और नाला सुपारा नहीं जाते वहां का मुआशरा बिगाड़ने। जहां का मुआशरा बिगड़ रहा है, वहां का मुआशरा बिगाड़ने में वहां के लोग जिम्मेदार हैं, वहां के लोग जिम्मेदार हैं। अगर हर बंदा अपनी तरबियत कर ले, तो हर बंदा अगर अपने ऊपर ध्यान दे ले, तो एक बंदे की तरबियत मुआशरे की तरबियत, मुआशरे के इस्लाह की जमानत और गारंटी है। भाई मैं अपनी जगह ठीक हो जाऊं, फलाने अपने जगह, फलाने अपनी जगह, मर्द अपनी जगह, औरत अपनी जगह, तो इसी मुआशरे का हिस्सा है ना। तो अगर मुआशरे वाला हर हर बंदा अपनी जगह ठीक हो जाए, तो मुआशरा ठीक हो जाएगा। लेकिन भाई मैं अपना कचरा गली में डालूं, तो वो बाजू वाला भी डालता है, तो तीसरा पूछता है भाई गली में कचरा क्यों डालो, तो कहते वो बाजू वाले भी तो डालते हैं। ऐसे ही पानी वाला मामला, पानी हम खराब करते हैं, रोड पे डालते हैं, गली में डालते हैं, खिड़की से बाहर पानी डाल देते हैं, कोई आने जाने वाला उसको भी लग जाता, हम ध्यान नहीं देते और कहते भाई मुआशरा बिगड़ रहा है, गली वाले खराब है, समाज वाले खराब है, ये वाले खराब है, वो वाले खराब। भाई है कौन ये? ये आप हैं, ये हम हैं, ये हम सब हैं। तो अगर ये घर वाले कचरा ना फेंके, ये घर वाले ना फेंके, ये घर वाले ना फेंके, तो कोई नहीं फेंकेगा। फिर गली में कचरा नहीं, फिर गली में पानी नहीं, फिर गली में कीचड़ नहीं। तो इस तरीके से मुआशरा सुधरता है, वरना सिर्फ चिल्लाने से कि मुआशरा बिगड़ रहा, मुआशरा बिगड़ रहा, ऐसे ठीक नहीं होता। आप अपना घर देख ले, अपने आप को देख ले, अपने बच्चे देख ले, अपना घराना देख ले, हर कोई अपना अपना घर देख ले, अपनी अपनी जिंदगी देख ले, तो मुआशरा सुधर जाएगा। लेकिन आप सिर्फ चिल्लाते रहें, कॉन्फ्रेंसें करते रहें, इज्तिमाआत करते रहें, प्रोग्राम करते रहें, तो फिर मुआशरा नहीं सुधरता। एक आध बंदा हो सकता है ठीक हो जाए, अल्हम्दुलिल्लाह होते भी हैं लोग, इन प्रोग्रामों का फायदा भी होता है, लेकिन सिर्फ चिल्लाने से बात नहीं बनती। हम में से हर एक को अपने आप को देखना होगा कि हम वाकई अगर गलत कर रहे हैं, तो उस गलती को अपनी जिंदगी से दूर करें। इसलिए कि जात की, नफ्स की तरबियत, ये मुआशरे की इस्लाह की जमानत है। अपने आप को ठीक बना लो, मुआशरा ठीक बन जाएगा। ये पहले सवाल का जवाब आपको दिया गया कि हम अपने नफ्स की तरबियत क्यों करें। दूसरा सवाल इसमें यह है कि भाई हम अपनी तरबियत से गाफिल क्यों हैं? हम गाफिल क्यों हैं, इस हवाले से हम सोचते क्यों नहीं, हम दूसरों को सिर्फ क्यों देखते हैं? देखिए, अभी कोई बुराई आ जाए ना, तो सबसे पहले हम दूसरों में तलाश करते हैं। कोई मसला आ जाए, कोई भी मसला, अभी यहां मैं बयान कर रहा हूं ना, कई लोग सोचते हैं अरे मौलवी साहब बोल रहे, खुद क्या क्या करते होंगे। तो वाकई मैं गुनहगार हूं, इसमें कोई शक नहीं है, मैं नहीं कह रहा हूं कि मैं मासूम हूं, मैं मासूम हूं, लेकिन कोशिश क्या करना चाहिए हम लोग को कि भाई अगर मैं बिगड़ रहा हूं तो क्यों बिगड़ रहा हूं, अगर मेरे अंदर यह गलती है तो क्यों है, क्या मैं अपनी सुधार नहीं कर सकता, क्या मैं अपनी इस्लाह नहीं कर सकता? तो हम अपने आप की तरबियत से हम गाफिल क्यों है, अपने ऊपर तवज्जो क्यों नहीं देते? देखिए घर में क्या होता है, बाप नमाज नहीं पढ़ता लेकिन बच्चे को नमाजी बनाना चाहता है, बाप कुरान नहीं पढ़ता
लेकिन बच्चे को बच्ची को कुरान पढ़ाना चाहता है कि उसको कुरान पढ़ना आ जाए, सोच अच्छी है, लेकिन ये काम कब करेगा? जब आप भी इस काम को करेंगे। इसलिए कि बच्चा मां बाप से सीखता है, और मां बाप की सालेहियत, मां बाप का नेक होना, ये बच्चों के नेक होने का एक बहुत बड़ा सबब है। मां बाप बिगड़े होंगे तो बच्चे भी बिगड़े होंगे, मां बाप अगर नेक हैं तो उनकी नेकी और उनके नेक होने की बरकत से अल्लाह औलाद को भी नेक बना देता है। तो अपने आप को देखें आप कि आप अगर अपने आप को ठीक नहीं कर रहे तो क्यों नहीं कर रहे। कुछ चीजें जानते हैं, सबसे पहली चीज इल्म की कमी। हम या तो इल्म सीखते नहीं हैं, या इल्म सीख कर उसे जो है हम सीखने ना जैसा कर देते कि भाई हमें आता ही नहीं, हम खुद नहीं सीखते। देखिए इसीलिए क्या होता है, मां बाप कुरान पढ़ना नहीं जानते तो हाफिज जी को बुलाते हैं, या जो है किसी कारी को बुलाते हैं, किसी बाहर वाले को बुलाते हैं, किसी और जगह भेजते हैं। अच्छी बात है, मस्जिद में भेजे बहुत अच्छी बात है, इससे तजवीद अच्छी होगी और दीगर चीजें अच्छी होंगी। लेकिन अगर मां बाप ये चीजें जानते हैं पढ़ना कुरान, तो मस्जिद में भी बच्चा पढ़ रहा है, घर में भी वो पढ़ाएंगे, तो क्या इससे ज्यादा जल्दी वो कैच करेगा? उसके लिए आसान होगा कि वो जल्दी कुरान पढ़ना सीख जाए, लेकिन वो आकर सिर्फ मस्जिद में एक दो घंटा ढाई घंटा सीखे और उसके बाद बकिया 22-21 घंटा नील रहे तो कुछ नहीं फर्क पड़ता, कुछ नहीं फर्क पड़ता उसको। तो इल्म की कमी हमारे यहां, हम ये सोचते हैं कि भाई क्या करना है, चलो दुनियादारी कर लो, ये कर लो, वो कर लो। इल्म की देखिए, हर चीज से पहले आपको इल्म सीखना होगा, हर चीज से पहले। तौहीद के मामले में भी अल्लाह ने क्या कहा, फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, जान लो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अमल से पहले इल्म आना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत और रिसालत का मनसब दिया गया तो सबसे पहले इल्म के जरिए आपको नबी बनाया गया। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक। इल्म बहुत बड़ी चीज है। इल्म अगर आपके पास है तो आप अपनी तरबियत कर सकेंगे कि कैसे मुझे अच्छा बनना है। आपको रास्ता मालूम होगा, आपको तरीके मालूम होंगे, आप उलमा से राबचे में रहेंगे तो इससे आपके मसाइल आसान होंगे। तो इल्म की कमी की वजह से इंसान अपनी तरबियत नहीं करता। नंबर दो, दुनिया से हददर्जा लगाओ। देखा जाएगा ना, हम बोलते हैं देखा जाएगा, अभी ये कर लो, वो कर लो, ऐसे कर लो, वैसे कर लो, बाद में देखा जाएगा। दुनिया से लगाओ। दुनिया की मोहब्बत इतनी ज्यादा हो गई है ना कि अपने बच्चों के लिए तो सिस्टम हम बना रहे हैं लेकिन अपने लिए सिस्टम नहीं बना रहे। और गालिबन मैंने पहले भी आपके यहां कहा है कि हम और आप ना दुनिया में इतने मस्त हो गए हैं कि हमें अपनी जिंदगी दिखाई नहीं देती। याद रखें, यह अल्लाह का अजाब है, यह अल्लाह का अजाब है। एक हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाते हैं इब्न आदम, ए इंसान, तफर्रग लिइबादती, मेरी इबादत के लिए खुद को फारिग कर, अगर ऐसा करेगा तो मैं तुझे बेनियाज कर दूंगा, तेरे दिल को सीने को बेनियाजी से भर दूंगा, और अगर तूने मेरी इबादत के लिए वक्त नहीं निकाला, मलअतु यदैका शुगलन, तो मैं तेरे हाथ को काम से भर दूंगा, तेरे हाथ में इतने काम होंगे कि वाकई तुझे अल्लाह की इबादत का वक्त नहीं मिलेगा, और तू कमाएगा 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 लेकिन तेरी मुहताजी फिर भी दूर नहीं होगी। ये अल्लाह का अजाब है कि आप दुनिया में मुब्तला रहें, दुनिया कमाएं, अल्लाह को भूलें, अपने आप को भूलें, दुनिया बनाते रहें बनाते रहें बनाते रहें, अल्लाह अजाब देगा कि आपको वक्त नहीं मिलेगा कि आप 5 मिनट कुरान के लिए निकाल लें, 10 मिनट नमाज के लिए निकाल लें। क्यों? इसलिए कि आप अपनी जिंदगी नहीं देख रहे, दुनिया में मुब्तला हैं। दुनिया से हद दर्जा लगाओ, बच्चों के चक्कर में अपनी जिंदगी भूल जाते हैं। इसलिए अल्लाह ने क्या कहा, औलाद को फितना करार दिया है, आजमाइश है आपके लिए कि आप इनकी मोहब्बत में जा रहे हैं या अल्लाह की मोहब्बत में जा रहे हैं। औलाद की मोहब्बत में बाज़ दफा हम इतना ज्यादा मुब्तला हो जाते हैं कि अल्लाह को भूल जाते हैं। अल्लाह ने क्या कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। दोनों चीजों का अल्लाह ने नाम, हम माल भी कमाना चाहते हैं, औलाद के लिए कमाना चाहते हैं, तो माल और औलाद ए ईमान वालों तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना कर दे, यानी कहीं ऐसा ना हो कि तुम इन दोनों के चक्कर में पड़कर अपने आप को भूल जाओ। वमन यफअल ज़ालिका फ़ौलाइका हुमुल ख़ासिरून,
जिसने ऐसा किया तो समझ लो उसका घाटा हो गया। तो हम अपने आप को क्यों नहीं देखते? इसलिए कि हम दुनिया में मुब्तला हो गए, दुनिया से हमारा लगाव, हमारा ताल्लुक, हमारी मोहब्बत बढ़ गई है। तीसरी बात, और वो ये है कि हमारे यहां ना बाज दफा क्या होता है, किसी को कुछ समझाओ ना, कहता हाँ मौलवी साहब मान तो रहा हूं कि मैं ये गलत कर रहा हूं, लेकिन अभी नहीं, ठीक है अभी तो बहुत है जिंदगी, आज नहीं कल से कर लूंगा। ये बहुत दफा लोग बोलते हैं ना, हवाला देते हैं कि भाई जुम्मा से पढ़ूंगा, रमजान से पढ़ूंगा, फलाने दिन से, फला लोग एक डेट फिक्स करते हैं। गफलत है ये, गफलत। इसीलिए अल्लाह ने क्या, या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह वलतंदुर नफ्सु मा कद्दमत लिगद, ईमान वालो अल्लाह से डरो और हर नफ्स ये देखे कि उसने कल के लिए क्या किया। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि हर नफ्स ये देखे कि फलाने ने क्या किया है। हमारे यहां तो लोग दूसरों का हिसाब रखते हैं ना, अपना हिसाब नहीं रखते हैं दीन के मामले में, दूसरों का, अरे ये नमाज में आया कि नहीं आया, फलाने आए कि नहीं, इमाम साहब दो मिनट पीछे तो नहीं रह गए, मौजी साहब ने टाइम पर अजान दिया कि नहीं दिया, और फलाने साहब का ये काम हुआ कि नहीं, दूसरों को देखते हैं अपने आप को नहीं देखते। और अपने आप की बारी आए तो कहते ना अरे ठीक है सुधर जाएंगे, आज नहीं कल से, ये काम परसों से पढ़ लूंगा, नर्सों से पढ़ लूंगा, ये कर लूंगा वो कर लूंगा। हमारे अपने ताल्लुक से ये जुमले, और दूसरों के बारे में पूरा हिसाब रखते, ऐसा लगता है किरामन कातिबीन का ओहदा इन्हीं को मिला हुआ कि भाई तुम्ही को नोट करना है, अपना देख लो। जितना दूसरों पर हमारी निगाह होती है ना, उसका 50% भी अगर हम अपने ऊपर निगाह कर लें तो वल्लाही हम सुधर जाएंगे, हम सुधर जाएंगे। भाई मैं क्या कर रहा हूं, क्यों कर रहा हूं, किसके लिए कर रहा हूं, ये देखना चाहिए। भाई हम जो ये पैंट नीचे रख करके चलते हैं किसके लिए, क्यों ऊपर नहीं आते हमारे पैंट, ये जो हमारी खवातीन पैंट पहन रही हैं आजकल ना, टखने से ऊपर होता है, क्यों पहन रही है? नमाज नहीं होती इसमें, नमाज पढ़ लिया तो कबूल नहीं होती वो, क्यों पहन रहे पैंट आप? हमारे यहां वालिदैन बच्चियों को जींस पहनाते हैं, कहते चलता है, किसने कहा बच्चियों को जींस पहनाने के लिए? लान अल्लाहुल मुतशब्बिहीन मिनर रिजाल बिन्निसा वल मुतशब्बिहात मिनन निसा इबिर रिजाल, अल्लाह की लानत होती है ऐसे मर्दों पर जो औरतों जैसा बनते हैं, और ऐसी औरतों पर अल्लाह की लानत होती है जो मर्दों जैसा बनती है। और कहते हैं ये लेडीज जींस है, लेडीज जींस क्या होता है, वाहियात बातें हैं सब, लेडीज जींस क्या होता है जी, और देखिए क्या क्या वल्लाह अजीब अजीब सी तकलीफ होती। और समझाओ तो वही बात जो मैंने पहले भी कहा, फिर कह रहा हूं कि लगता है नहीं ये बात हमारे लिए नहीं, ये बात फलाने घर वाले, वो फला औरत तो ऐसा करती है, ये पैंट वाला रिवाज चला हुआ, और वो पता नहीं क्या एक लेगी होता है उसका रिवाज चलाओ, छोटी छोटी बच्चियों को पहना करके, 10-11 साल की बच्चियां बुरका नहीं करती, नकाब नहीं करती, वो पूरा यहां कमर तक पूरा शेप सब कुछ जाहिर होता है, ये किसके घर की बच्चियां, कौन सुधारेगा इनको, वो तो छोटी है ना अभी, बच्चियों को जींस पहना रहे, कौन ये कौन सी तरबियत आप कर रहे हैं अपने बच्चों, फिर कल को रोएंगे तो आपका रोना बनता है, आपको रोना भी चाहिए, ऐसी तरबियत पर आपका रोना बनता है और आपको रोना भी चाहिए, क्योंकि आपने पिछले जमाने में अपने बच्चों के साथ गलत किया तो उसका नतीजा भी आप देख रहे हैं। तो ये आज नहीं कल से वाला जो फार्मूला है ना, छोड़ दे, कौन क्या करता है छोड़े उसको, किसने क्या पहना हुआ है, कौन प्लाजो है, कौन पैंट है, कौन जींस है, कौन, अब तो अजीब अजीब तरह के कपड़े आ रहे हैं, मार्केट में चले जाओ तो सादा बुरका नजर नहीं आता, मार्केट में चले जाओ तो बच्चों के लिए बिना तस्वीर के कपड़े नजर नहीं आते, मार्केट में चले जाओ तो जो है अजीब अजीब तरह की शेप, अजीब तरह की कटिंग और जो है डिजाइन, और वही सब पसंद कर रहे हैं। आपके घर की खवातीन अगर बुरके पहनती हैं, भाई नकाब किस लिए, अंदर जो कपड़ा पहना है ना, अंदर जो आपका जिस्म है, जो खूबसूरती है, आपको उसको छुपाने के लिए, अगर नकाब को भी आपने खूबसूरत बना दिया तो नकाब कहां रह गया, अब तो कोई भी बुरका ऐसा खवातीन इल्ला माशाल्लाह अच्छे लोग भी हैं, ऐसा कोई बुरका नजर नहीं आता कि जिसमें डेकोरेशन ना हो, कलाकारी ना हो, जिसमें डिजाइन ना हो, जिसमें नक्शो निगारी ना हो, और बाकायदा उसके लिए ऑर्डर दे दे करके बनवाए जाते, 5,000, 10,000, 15,000 बुरके लिए जा रहे हैं, ये काम करना है, ये नक्शो निगारी करना है, और ये सब बेगैरत मर्द करवाता, पैसे देता, जानता बूझता, फिर भी बेगैरती इसके खत्म नहीं होती। और एक बात इसी में, बातें तो बहुत सारी बताई जाती, हमारे यहां लोग मर्द हजरात जो औरतें शॉपिंग के लिए जाती, मर्द हजरात जाते नहीं, अगर गए भी तो एटीएम कार्ड बन के जाते ना, पैसा देने के लिए सिर्फ,
सारी बातचीत जो करेगी वो औरत करेगी, मर्द क्या करेगा, साइड में बैठ के मोबाइल चलाएगा। अरे तुम देखो ना जी, कंफर्म हो जाए तो बताओ, मैं पे कर देता हूं। और आजकल तो और आसानी हो गई, मार्केट जा रही हूं स्कैनर भेज दूंगी, पैसे भेज देना। आजकल तो इंसान मर्द जो एटीएम बंद करके भी नहीं जाता, घर बैठे बैठे ऑफिस में बैठे बैठे ट्रांसफर कर देता। इतनी बेगैरती हो गई। और खवातीन को देखो दुकानों पर बैठ करके ऐसे बात करती जैसे महरम बैठा हुआ सामने। भाई सोचे, इज्जत का सौदा कर रहे हैं 100 रुपया कम करवाने के लिए, उसको न जाने क्या, आप तो बड़े अच्छे हैं, ये हैं वो हैं, 100 रुपये इतने का दे दो ना भैया। और वो आप उसको भैया बोलते, और आपको तसव्वुर ही तसव्वुर में न जाने कहां कहां से आपके जिस्म की नकल हरकत देख करके पहुंच जाता है। लेकिन हमारी बेगैरती खत्म नहीं होती, 200 रुपये के लिए, 1000-2000 के लिए हम अपनी इज्जत का सौदा करके चले आते। ये सारी चीजें दूर होनी चाहिए हमारे घरों से, और आज अभी से दूर होनी चाहिए। कल वाला फार्मूला छोड़ दीजिए, अपने आप को ठीक करें। हमारे बच्चे देखो बाल भी कैसे कैसे कटिंग करवाते, किसके लिए भाई, ये कौन सी कटिंग है, 2-4 साल पहले तो नहीं थी, कहां से आई, किसके लिए करवा रहे हैं आप, ये बड़ी गलत बात है। कितना समझाओ, समझने के लिए तैयार ही नहीं है। लेकिन अभी कोई वाहियात नाचने गाने वाला, मुजरा करने वाला किसी तरह की स्टाइल बना ले तो उसको इख्तियार कर लेते, उसको इख्तियार कर लेते। तो अजीब अजीब तरह की चीजें हमारे, अपनी तरबियत क्यों नहीं करते भाई, आज नहीं, नहीं देखा जाएगा, कल से कर लेंगे, परसों से कर लेंगे, नर्सों से कर लेंगे, गलत बात है। अपने ऊपर तवज्जो दे, अपने ऊपर ध्यान दे, अपनी तरबियत करें, अपने आप को अच्छा बनाए। अगली बात कि अपने आप को हम कैसे अच्छा बना सकते हैं, एक बात याद रखें, देखें प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी उम्र में नबी बनाया गया, 40। क्यों, 20 की उम्र में नबी नहीं बन सकते थे, बन सकते थे ना, 25, 30, 35, 36, 37, 38, 39, 40, इतना लंबी मुद्दत क्यों, इसलिए कि अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत कर रहा था, नबी को बनाया जा रहा था, खूबसूरत बेहतरीन अच्छे सांचे में ढाला जा रहा था। इसीलिए नबी बनाए जाने से पहले की जिंदगी भी देख लें, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दाग भी आपके किरदार पर नजर नहीं आता। क्यों ऐसा, ताकि कल को जब ये नबी बन करके लोगों से कहेंगे कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो, तो कहीं ऐसा ना हो कि लोग कहें अरे ये मुंह और मसूर की दाल, अपने आप को देख, पहले तू ये है तू वो है, हमें जो है तौहीद की तरफ बुलाने आए। अल्लाह ने 40 साल तक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी की, तरबियत की, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा जाता रहा, और फिर जब आप बेहतरीन बन गए तो 40 साल की उम्र में आपको नबी बनाया। और आप जानते हैं इसी 40 साल का हवाला दे करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का वालों से क्या कहते थे, फकद लबिस्तु फीकुम उमरन मिन कब्लिही अफला ताकिलून, मक्का वालों मैं वही मोहम्मद हूं जो तुम्हारे दरमियान एक लंबी मुद्दत तक रहा है, कि जिसका किरदार, जिसका उठना बैठना, मामलात बातचीत सारी चीजें तुम जानते हो, एक लंबी मुद्दत तक मैं तुम्हारे दरमियान रहा हूं। आज मैं किसी बात की तरफ तुमको बुला रहा हूं, कभी झूठ नहीं बोला, हमेशा सच बोला, आज एक बात कह रहा हूं तो तुम मेरी बात मानते क्यों नहीं हो, अफला ताकिलून, तुम अकल क्यों नहीं रखते हो, समझते क्यों नहीं। यह है तरबियत का फायदा। अल्लाह चाहता तो 20 साल में नबी बना देता, 15 साल में नबी बना देता, लेकिन चूंकि पहले अपने आप को अच्छा बनाओ, अपनी तरबियत करो पहले, फिर डंके की चोट पर जो चाहो वो बोल सकते हो। भाई आप अगर कहें फलाने का बच्चा ऐसा है तो दूसरा बोलेगा तुम्हारा बच्चा कैसा है, आप किसी को कह रहे यार तू तो बड़ा बेकार है, तो सामने से कहेगा तू तो अपने आप को बड़ा वो समझता है कि तू तो सबसे नेक है। अपने आप को अगर अच्छा बना ले तो फिर सामने वाला उंगली नहीं उठा सकता आपके ऊपर, गुनाह होते हैं लेकिन यह कि वो आपके और रब के दरमियान का मामला है। लेकिन आप खुल्लम खुल्ला गुनाह करें, खुल्लम खुल्ला बुराई करें, ये अल्लाह के नजदीक ज्यादा जुर्म है। कम से कम अपने आप को खुल्लम खुल्ला गुनाहों से बचा करके रखें, इसलिए कि एक बंदा अगर तन्हाई में उससे गुनाह हो जाते हैं, जुर्म है यह भी, बड़ा जुर्म है, लेकिन उस बंदे के मुकाबले में यह छोटा जुर्म है जो बंदा अलल एलान चौराहे पर जाकर के गुनाह करता है।
नौजवानों को देखें, क्या लड़कियां क्या लड़की क्या क्या करता है, ठीक है, सारी चीजें आप जानते हैं। छोटे छोटे बच्चे इंस्टाग्राम आईडी है उनकी, क्या कर रहे हैं भाई, अपनी आंखों को सेक रहे हैं। आपका 1.5 साल का बच्चा, उसके हाथ में अगर मोबाइल आपने दे दिया तो समझ लो उसने गंदी वीडियोस गंदी फिल्में देख ली है। उसने हर दूसरी बल्कि 5 में से हर 4 वीडियो जो है गंदी है, बल्कि 4.5 वीडियो गंदी है उसमें। किसी का कपड़ा नहीं है, किसी का कुछ नहीं है, किसी का कुछ है, कोई अलग पैगाम दे रहा है, कोई अलग पैगाम दे रहा है। हम ना अहल हो गए, अपने आप को नहीं देख रहे हैं अपने आप। इसीलिए आज अगर नहीं देखेंगे तो कल को रोएंगे, आज अगर देख लिया तो कल को रोने से बच जाएंगे। अपने आप की तरबियत कैसे मुमकिन है, कैसे कर सकते हैं? नंबर 1, हिसाब किताब लगाएं। जैसे दुनियावी चीजों में हिसाब किताब लगाते हैं ना, भाई आज दुकान में घाटा हो गया तो फायदा कैसे होगा, हलाल तरीके से फायदा कैसे होगा, भाई आप कुछ करेंगे, माल यहां बेचना वहां बेचना, कुछ कहीं से फोन लगाएंगे, कुछ करेंगे, कोई चिकड़मबाजी करेंगे हलाल तरीके से कि भाई कल को ये जो घाटा आज हुआ है उसकी भरपाई हो जाए। ऐसे ही अपना हिसाब किताब करें कि आप कितने पानी में हैं, आपके यहां क्या क्या गलतियां हैं। आज अगर आपने 5 गलती की है तो हिसाब किताब लगा करके अगले दिन 5 में से 4 पर आ जाएं, 3 पर आ जाएं, 2 पर आ जाएं। और याद रखें कि आप किसी को कोई अच्छी बात बता दें या आप कोई अच्छा काम कर ले, यही नेकी नहीं है, बल्कि किसी के साथ कुछ गलत ना करें यह भी नेकी है। किसी के साथ आपकी वजह से कुछ गलत ना हो यह भी नेकी है। तो हर हिसाब से, हर एंगल से अपने आप को देखें, हिसाब किताब लगाएं कि आपने आज कितनी नेकियां की, कितनी बुराइयां की, कितना गुनाह हुआ, कितना आपने क्या किया, क्या क्या आपने देखा, क्या क्या जो है नहीं देखा, क्या करना चाहिए था क्या नहीं करना, पूरा हिसाबो किताब लगाकर आप अपने आप को अगले दिन उससे बेहतर बनाएं। ये देखें दुनियावी मामलात में, कंपनियों में ये सारी चीजें होती हैं कि हिसाबो किताब लिया जाता है, किसने क्या किया रिपोर्ट ली जाती है, सारी चीजें, अगर किसी के यहां कमी है उसको टाइम दिया जाता है, अगले हफ्ते ऐसा नहीं होना चाहिए, फिर कुछ कमी रह जाती है तो अगले हफ्ते और ठीक करो, फिर और ठीक करो, और इसके लिए बाकायदा ग्रेड तय किए जाते हैं कि बेस्ट एम्प्लॉय कौन रहा है, सबसे अच्छा काम किसने किया है, सबसे अच्छा टीचर कौन रहा। अपनी जिंदगी में भी हम अपने आप को अवार्ड दें, कैसे, बुराइयों से अपने आप को बचा करके और अच्छाइयों के ज्यादा से ज्यादा काम करके हिसाबों की किताब लगाया करें, ये पहली चीज। दूसरी चीज, गुनाहों से तौबा, गुनाहों से तौबा। देखिए एक गुनाह दूसरा गुनाह लाता है, इसकी एक मिसाल दूं मैं आपको। आप YouTube पर, Facebook पर, जहां भी आप होते हैं, सोशल मीडिया का जो प्लेटफॉर्म है, आप एक बार किसी भी टॉपिक पर कोई भी वीडियो देख लें और फिर बंद कर दें। पहली बार आपने देखा था, एक बार देखा आपने, मिसाल के तौर पर चले मान लिया शेख हैं, उनकी तकरीर आपने लगाया कि फलाने मौलाना फलाने आलिम साहब की तकरीर पहली बार आप सुन रहे हैं, लगाया आपने, सुन लिया, बंद कर दिया, बैक हो गए, मोबाइल बंद कर दिया। अगली बार जब YouTube पर जाएंगे, उस प्लेटफॉर्म पर जाएंगे, तो आप जानते हैं ना, वो एक के बजाय कई वीडियोस मौलाना के आपको दिखाएगा। ऐसी बुराइयों, बल्कि बुराइयों वाला तो और तेजी से आता है कि आपने एक गंदी वीडियो देख ली तो उसके पीछे उस टॉपिक पर जिसने भी वीडियोस, गंदे वीडियोस बनाए होंगे, वो सारे वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे। आप स्क्रॉल करते जाएं करते जाएं, आपको एक से एक बुरी और गंदी चीजें देखने को मिलती चली जाएगी। एक बुराई दूसरी बुराई को लेकर के आती, दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी। इसका हल क्या है? तौबा, इस्तिग़फ़ार। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, बंदा जब कोई गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक ब्लैक डॉट पड़ जाता है, सियाह नुक्ता। जब वो तौबा कर लेता है वो सियाह धब्बा, वो सियाह नुक्ता खत्म हो जाता है। लेकिन अगर वो तौबा नहीं करता तो आज गुनाह कल गुनाह परसों गुनाह, इतना जब गुनाह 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 करता चला जाता है ना, एक दिन आता है उसका पूरा का पूरा दिल सियाह हो जाता है, काला हो जाता है। इसी को अल्लाह ने कहा, कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, इनके दिल एकदम मर चुके हैं, मुर्दा हो चुके हैं इनके गलत हरकतों की वजह से, इनके गलत आमाल की वजह से। और आज देखें हमारी अक्सरियत ऐसी ही है, कोई असर नहीं पड़ता। कोई कयामत का तस्करा करो, मौत का करो, कब्र का करो, जन्नत का करो, जहन्नम, कोई फर्क नहीं पड़ता। मौली साहब बोलते रहो, हम सुन रहे हैं, देखा जाएगा, कोई फर्क नहीं। क्यों? हमारे दिल मुर्दा हो गए, सियाह हो गए, हमें रोना भी नहीं आता,
मुंह बनाना भी नहीं आता, हमारी आंखों से आंसू भी नहीं आते, हमें जो है वो मंजर, वो एहसास, वो तसव्वुर, वो ख्यालात आते ही नहीं है। क्यों? इसलिए कि गुनाह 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 इतना हो गया है कि हमारा दिल सियाह हो गया है, हमने तौबा नहीं किया, इसलिए वो सियाही, वो काला धब्बा खत्म भी नहीं हो रहा। तो अपनी तरबियत अगर करना है ना, अच्छा बनाना है, तो उसका एक हल ये है कि गुनाहों से तौबा करें रोजाना। कोई एक टाइम मत बनाने कि रमजान आएगा तो तौबा कर लें, हज पर चले जाएंगे सब खत्म हो जाएगा, उमरा कर लेंगे सब खत्म हो जाएगा। नहीं, टाइम फिक्स ना करें, रोजाना के हिसाब से तौबा इस्तिग़फ़ार को अपनी जिंदगी का लाजिमी हिस्सा और जुज बना ले। अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 70 से 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार करते थे। हम और आप तो गुनहगार हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई गुनाह नहीं था, खुद हमें नहीं मालूम कि कितने कितने गुनाह हमसे हो जाते हैं। इसलिए हमें रोजाना के हिसाब से अगर अपने आप को अच्छा बनाना है तो गुनाहों से रोजाना के हिसाब से तौबा भी करते रहना चाहिए। नंबर 3, गुनाहों से बचना है ना तो इल्म क्या है? रोशनी है, और जहालत अंधेरा है। आपको गुनाहों से बचना है तो इल्म हासिल करें। इल्म जब आएगा तो आपके दिल में अल्लाह का डर आएगा, अल्लाह का डर आएगा तो गुनाहों से बचना आपके लिए आसान होगा। अल्लाह ने क्या कहा? इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह से उसके आलिम बंदे ही हकीकी मानों में डरते हैं। यानी जिनके पास इल्म होता है वही सही तरीके से अल्लाह से डरते हैं। और शुरू में मैंने कहा वह अम्मा मन खाफ मकाम रब्बी ही वनहन नफ्स अनिल हवा, कि जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डर गया, अगर उसके अंदर रब का डर आ गया, वनहन नफ्स अनिल हवा, रब का डर इंसान को अपनी ख्वाहिश पर, नफ्स की ख्वाहिश पर अमल करने से बचाता है। ये दोनों चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। जब ये दोनों चीजें आपकी जिंदगी में आ जाएंगी फइन्नल जन्नत ही अलमावा, तो जन्नत आपका ठिकाना। इल्म हासिल करें, इल्म हासिल करें, उलमा से जुड़े रहें, अपने आप को कुरान और हदीस की जानकारी रोजाना कुछ ना कुछ देते रहे। बहस से बचें, बेजा एतराजात से बचें, सवालात पैदा करने से बचें, बल्कि जो भी बातें आपको कहीं से जो मोहतरम उलमा हैं, जो मुस्तनद उलमा, उनके जरिए जो बातें मिलती हैं उनको सीखें, उनको हासिल करें, और जो कुछ भी सीखते हैं उसके मुताबिक अमल भी करते रहें। इसी तरीके से एक और चीज ये है, कोशिश और मेहनत, कोशिश और मेहनत। मैंने कहा कि आप घर बैठे रहें और ये समझे कि खाना आपके पास आ जाए, नहीं आने वाला, नहीं आने वाला। आपका ईमान अपनी जगह, तौहीद अपनी जगह, आप जो है मुसलमान है अपनी जगह, आपका अल्लाह पर ईमान अपनी जगह, लेकिन इन सारी चीजों के होने के बावजूद खाना पानी आपके पास नहीं आएगा। क्या करना पड़ेगा आपको? कोशिश और मेहनत। जब तक आप नहीं चाहेंगे अल्लाह नहीं चाहेगा। वमा तशाउन इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन। आप अल्लाह की तरफ चल करके जाते हैं, अल्लाह दौड़ कर आता है। आप एक कदम जाते हैं, अल्लाह दो कदम आता है। ये अल्लाह ताला, आप एक हाथ जाते हैं, अल्लाह दो हाथ आता है। आपको उसी वक्त हिदायत मिलेगी, उसी वक्त आपके लिए खैर का दरवाजा खुलेगा जब आप खैर चाहेंगे। लेकिन अगर आप चाहते ही नहीं है तो आपके लिए दरवाजा नहीं खुलेगा। तो इसलिए कोशिश करें, मेहनत करें अपने आप को अच्छा। बात लोग कहते हैं फजर में उठ ही नहीं पाते, तो कोशिश ही नहीं करते हो तो उठोगे कैसे? कोशिश ही नहीं करते। और कोशिश में क्या है? कोशिश में क्या है भाई? जल्दी सोना, जल्दी सोना, वक्त पर सोना, और जो है कम खाना, ये सारी चीजें होती है भाई, तदबीर, अलार्म लगाना, सारी चीजें। लेकिन अगर आपने कोशिश ही नहीं किया तो फिर नाकाम होंगे। ये दुनियावी भी मामले में यही है और आखिरत के मामले में भी यही है। चौथी चीज ये है कि भाई देखें, अल्लाह ताला से दुआ करें। मैं बहुत दफा आपके दरमियान ये बात कह चुका हूं, फिर से कह रहा हूं, दुआ के मामले में हम गाफिल हैं। हमें दुआ करनी चाहिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से। अल्लाह से दुआ करेंगे तो अल्लाह आपके लिए चीजें आसान करता, अल्लाह आपका ख्याल रखेगा, अल्लाह आपको बुराइयों से बचाएगा, अल्लाह फिर आपके साथ आपकी तरबियत में शामिल हो जाएगा। अगर आप अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करेंगे ना, तो जहां आप अपने आप को अच्छा बनाने की कोशिश कर रहे हैं वहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन भी आपके साथ शामिल हो जाएगा। और अल्लाह जब शामिल हो जाएगा तो
आप अच्छे बन जाएंगे, लेकिन अगर आपने दुआ नहीं किया तो अल्लाह भी आपका ख्याल नहीं रखेगा। आप नहीं चाहेंगे कुछ तो अल्लाह भी नहीं चाहेगा। अपने आप को अल्लाह के हवाले नहीं करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको छोड़ देगा, भाई जा जैसे चाह वैसे जिंदगी गुजार। तो ये जो है अपने आप को हम कैसे बेहतर बना सकते हैं, अपनी तरबियत कैसे कर सकते हैं, उसके कुछ तरीके मैंने बयान किए। एक आखिरी बात कि अगर हम अपने आप को अच्छा बना लें, अपनी तरबियत कर लें, तो इसका फायदा क्या होता है? याद रखें, अकेले अल्लाह के पास आपको जाना है और अकेले जाकर के अकेले ही आपको रब के सामने खड़ा होना है। कोई ट्रांसलेटर नहीं, कोई तर्जुमान नहीं, कोई वकील नहीं, कोई आपकी तरफ से बोलने वाला नहीं। मा मिनकुम मिन अहदिन इल्ला सयुकल्लिमुहुल्लाहु रब्बुहु लैस बैनहु व बैनहु तर्जुमान। फरमाया तुम में से हर एक को फर्दन फर्दन व कुल्लुहुम आतीहि यौमल क़ियामति फर्दा। अकेले अकेले रब के पास जाना है, अल्लाह बात करेगा, अल्लाह और तुम्हारे दरमियान कोई तर्जुमान ट्रांसलेटर नहीं होगा। बच्चों की फिक्र करें, जरूर करें, घर बनाएं जरूर बनाएं, दुनिया बनाएं कमाएं जरूर कमाएं, माल आपके पास होना चाहिए जरूर होना चाहिए, लेकिन इन सारी चीजों के चक्कर में पड़ करके अपने आप को ना भूल जाएं। अक्सर लोगों का मामला यही है, दूसरों के चक्कर में पड़ करके अपने आप को भूल जाते हैं। यह बहुत ही गलत बात है। या अय्युहन नासु तकू रब्बकुम वख्शौ यौमन ला यज्ज़ी वालिदुन अन वलदिही। अल्लाह ने डराया कहा ऐ लोगो अपने रब से डरो और उस दिन से डरो जिस दिन कोई बाप किसी औलाद के काम नहीं आएगा और ना ही औलाद किसी बाप के काम आने वाली है। फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, लिहाजा दुनिया की जिंदगी तुम्हें धोखे में ना डाल दे। और दुनिया की जिंदगी का धोखा क्या है? हम दूसरों के लिए करते रहें, बनाते रहें, सजाते रहें, संवारते रहें, जमीनें खरीदें, घर बनाएं, बंगले बनाएं, गाड़ियां लें, सब कुछ करें, लेकिन सारी चीजों के चक्कर में अपने आप को हम भूल जाते हैं। ये बहुत गलत बात है, बहुत घाटे का सौदा है जो आप अपने लिए कर रहे हैं। बच्चा जिंदा रहेगा अपने लिए बना लेगा, लेकिन आप मर गए ना तो आपके लिए कोई करने वाला नहीं, आपके लिए कोई करने वाला नहीं। इसीलिए अपने आप पर ध्यान देना ये सबसे बड़ी जरूरत है हमारी। अपने आप को देखें, अपनी जिंदगी को देखें, अपने आप को संवारें, अपने आप को बनाएं, नफ्स की तरबियत करें, गलत रास्तों पर जाने से बचें। जो भी कमियां हैं आप अपने बारे में ज्यादा अच्छा जानते हैं उनको दूर करने की कोशिश करें। जो आपके अंदर खैर और भलाई नहीं है उसको अपनी जिंदगी में लाएं। जो फर्ज चीजें आपके लिए हैं उनको हर हाल में करना है, लेकिन जो फर्ज नहीं है नफल है उसको भी करने की कोशिश करें। इसलिए कि फर्ज में कोताही होगी नफल से भरपाई हो जाएगी, लेकिन अगर फर्ज में ही कोताही है तो आप इस कमी को, इस नक्स को, इसकी तलाफी, इसकी भरपाई के लिए कहां से आमाल लेकर के आएंगे? सोचने की जरूरत है, समझने की जरूरत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को अपनी तरबियत करने, अपने आप को बेहतरीन बनाने, अपने नफ्स की तरबियत करने और इसे अच्छा बेहतरीन बनाने, इस्लामी सांचे में ढालने, अल्लाह के रंग में रंगने की तौफीक अता फरमाए। मौला हम सभी को सुनी हुई बातों पर अमल करने की तौफीक दे, कुरान और हदीस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। जब तक दुनिया में जिंदा रखे इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।